ਪੱਖੇ ਵੀ ਜੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦੋ ਮਿੰਟ ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ 2 ਮਿੰਟ ਪੱਖੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਸਹਿਬਾਨ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਕੈਬਨਿਟ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣੇ ਅਸੀਂ ਕੈਬਨਿਟ ਸਮਾਪਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋਇਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਈ ਬੜਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੈ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਇਨਵੈਸਟਰਾਂ ਦਾ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਸਬਮਿਟ ਵੀ ਅੱਜ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਵੱਡੇ ਇੰਡਸਟਰੀਲਿਸਟਾਂ ਨਾਲ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਬਨਿਟ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕੈਬਨਿਟ ਨੇ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ 8 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ 8 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਬੁਲਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਉਹਦਾ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀ ਦੇ ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਣਾਏ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੰਗ ਕਰਦੀ ਆ ਰਹੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਲੇਕਿਨ ਅਜੇ ਤੱਕ ਨਾ ਕੋਈ ਸਮਝੌਤੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਗੱਲ ਤੋਰੀ ਗਈ ਹੈ ਸਮਝੌਤਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇਹ ਰੱਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹੈ ਸੋ ਅਸੀਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਛੇਤੀ ਨਿਪਟਾਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ 8 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਬੁਲਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਾਂਗੇ 8 ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਦੂਸਰਾ BSF ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੇਂਜ ਹੈ ਉਹ 15 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਵਧਾ ਕੇ 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਹੱਕ ਹੈ ਕੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਰਾਈਟ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਲੋਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਮੌਜੂਦਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇਖੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਅਨਨੈਸੈਸਰੀਲੀ ਵਿਦਆਊਟ ਕੰਸਲਟੇਸ਼ਨ ਵਿਦ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਗੌਰਮੈਂਟ ਇਸ ਨੂੰ BSF ਦਾ ਦਾਇਰਾ 15 ਤੋਂ 50 ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਕਾਂ 'ਤੇ ਡਾਕਾ ਹੈ ਔਰ ਅਨਕੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਹੈ ਵਿਧਾਨ ਔਰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਉਲਟ ਹੈ ਸੈਂਟਰ ਸਟੇਟ ਰਿਲੇਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਘਨ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਫੈਡਰਲ ਸਿਸਟਮ ਜੋ ਸਾਡਾ ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਕੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਉਲਟ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਜੁਆਇੰਟ ਮੀਟਿੰਗ ਬੁਲਾਈ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਚਿੰਤਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਨਸੂਬੇ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਪ ਰਹੇ ਇਸ ਲਈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੈਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ 8 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 8 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਡੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਆਉਣਗੇ ਸੈਂਟਰ ਸਟੇਟ ਦੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਖਰਾਬ ਹੋਣਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਪਾਵੇ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 8 ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਇਹਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਦਾਇਰਾ ਵਧਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ 'ਤੇ ਡਾਕਾ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਗਵਰਨਰੀ ਰਾਜ ਜਾਂ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਦਾ ਰੂਲ ਇਹ ਡਾਇਰੈਕਟ ਇੰਟਰਫੀਰੈਂਸ ਹੈ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਰੱਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਸੈਸ਼ਨ ਸਪੈਸ਼ਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਹੈ ਅਗਲੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ
के इंडस्ट्री ते व्यापारी इन्हां नूं जिहड़ियां राहतां दी जरूरत है तां कि साडा व्यापार पंजाब दे विच वधे फुले, साडी इंडस्ट्री पंजाब दे विच वधे फुले, उहदे बारे साडियां लगातार कई मीटिंगां इंडस्ट्री ते व्यापारियां दे नाल होईआं। उस संबंध दे विच अज ऐसी कुछ राहतां मैं तुहानूं दसण जा रहा जिहड़ियां पंजाब सरकार इंडस्ट्री ते व्यापारियां नूं दे रही। सब तो जरूरी है कि दुकानदार जिहड़ा बाजार दे विच बैठा है उहनां नूं एक चंगा माहौल सरकार वल्लों मिले। इस लई ऐसी इंस्पैक्टरी राज है जिहड़ा एक खत्म करना है पंजाब च। ऐसी एक चंगा माहौल दुकानदार नूं देना है, पुलिस किसी तरह उन्होंने काम च इंटरफेयर ना करे, टैक्सेशन वाले अननसैसरी तंग ना करे, दुकानदारां नूं व्यापारियां नूं किसी तरह भी सरकार का कोई अननसैसरी दबाव ना होवे, ये असी इंश्योर करना है। उहदे वास्ते असी हदायतां जारी कर दित्तियां। जिवें हुण दिवाली आई है, दिवाली विच पुलिस वाले क्या करते हैं, पहला सारे दे पटाके चका देंगे, शाम नूं लुआ देंगे। ये सिस्टम नहीं है। कोई दुकानदार अपने बाहर पटाके बेचना चाहता उन्हें बेचण दो, पोल्यूशन के जेड़े तुसी नॉर्म नूं सैट कर दो। कोई खेल खिल्ला बेचना चाहता उन्हें बेचण दो। मैनू पता है, मैं अपनी जिंदगी च देखिया है किस तरीके दे नाल जरूरत हुंदी है एक दुकानदार नूं दिवाली दे उपर। दिवाली का मौका हुंदा चार पैसे कमाउण दा दुकानदार नूं, उहदे विच असीं जे तंग करांगे तां किस तरह चलेगा। तुसी मैं तुहानूं अपनी दसदा, जब मैं पढ़ता सी मेरे पिता जी दी टेंटा दी दुकान सी। मैं आप अपनी दुकान दे अगे मेरे फादर हैं जिहड़े ओह कहिंदे सी चंगा काम करन दे विच शर्म नहीं होनी चाहीदी। मैं आप अपने दुकान दे मूहरे मंजा ला के पटाके बेचे, मेरा साल दा खर्चा पढ़ाई दा निकल गया। मैं आप अपनी दुकान दे मूहरे खेल खीलां बेचियां, उहदे नाल दुकानदार नूं इनकम हुंदी। सो अज दुकानदार जे असीं सरकार विच हां तां दुकानदार तंग नहीं होना चाहीदा। मैं भी दुकानदार हाँ, इस लई असीं इंस्पैक्टरी राज, पुलिस दी इंटरफेरेंस, दुकानदार बाजारां दे विच व्यापारियां दे कम्मां दे विच फैक्ट्रियां दे विच बिल्कुल बंद करनी। कोई अननसैसरीली किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी दुकानदारां नूं, ये असीं इंश्योर करते हैं। चंगे शहर चंगे बाजार असीं करना चाहते हैं। उहदे वास्ते कुछ ऐलान असीं अज करन जा रहे हैं। एक तां इंस्टीट्यूशनल टैक्स लग्या होया 2011 तो, ये असीं अज खत्म करन जा रहे हैं। अज असीं कैबिनेट दे विच फैसला कर लिया कि इस नूं खत्म कर दिता जाएगा। एक FM साहब मेरे तो बाद इन्हां नूं सारिआं नूं दसणगे, एक जिहड़े वैट दे झगड़े हैं 16-17 दे, 14-15 दे, 15-16 दे बड़े पेंडिंग पए है। 48,000 बंदा व्यापारी नूं हर महीने बुला लैंदे है, अननसैसरी उत्ते चक्कर ला रहे हैं। तो वो सारे ऐसी उदे जो 40,000 है जेडे उन्होंने इस तरह छड़ रहे कि असी ये झगड़े ही खत्म कर देने, असी इस ते थोनों अगे नूं बुलाएगा नहीं मेरा टैक्सेशन इंस्पैक्टर। सारे व्यापारी उस चो असी कढ रहे, सिर्फ 8,000 व्यापारी है जिन्हां कनी 1,00,000 रुपए तो ज़्यादा बकाए है, जिन्हां दा टैक्स पै के ज़्यादा हो गए हैं, उन्होंने भी असी कह रहे हैं 110 सैटलमेंट कर लो। 30% पैसा वो जिन्ना उहदा बणदा उहदा जमा करा देण, वह भी दो किस्तां च। 20% 30% दा 20% तां सानूं उह इस साल च दे देण, फाइनैंशियल ईयर च 80% अगले च दे देण। सो एक बड़ी राहत जिहड़ी असी
ये बैठ दे जेड़े पुराने केस चले आ रहे बड़िया लंबे समय तो उन्हें असी खत्म कर रहे हैं। इस तो अलावा ऐसी लेके आवांगे वन टाइम सैटलमेंट जेड़े छोटिया फैक्ट्रिया या मीडियम स्केल दिया फैक्ट्रिया उन्होंने जेड़ी साड़ी पी एस आई डी सी पी एफ सी पी ए आई सी ये जेड़े उन्होंने बकाए खड़े है या केस रुके हुए हैं उन्होंने वन टाइम सैटलमेंट लेके आवांगे। एक ऐसी जेड़े प्लॉट होल्डर हैं उन्होंने वास्ते एक सैटलमेंट स्कीम लेके आ रहे हैं। एक बड़ा जड़ा मसला है कि जी मीडियम स्केल इंडस्ट्री है उन्होंने एक बिजली दे ऐसी 5 रुपये कहा सी लेकिन फिक्स चार्ज लगते उन्होंने बिल बड़ा बढ़ जाता है। उन्होंने बड़ी डिमांड है कि छोटी इंडस्ट्री यार जी बड़ी इंडस्ट्री वो छड़ के जी मीडियम है जेडे कि ज़्यादा है उन्होंने दिक्कत आ रही फिक्स चार्ज बहुत पै रहे हैं बिजली दे वो असी अज 50% कर रहे हैं उन्होंने रियायत दे रहे हैं 50% फिक्स चार्ज दी जिदे नाल उन्होंने बड़ा फायदा होएगा। एक जेड़ियां साढ़े फोकल पॉइंट हैं उन्हां च 147 करोड़ रुपया उन्होंने डिवेलपमेंट वास्ते रखना है वो अज पंजाब सरकार रिलीज़ कर रही है उत्ते टोटल डिवेलपमेंट असी करा देनी है। इस तो अलावा CLU जिथे फोकल पॉइंट है इंडस्ट्रियल स्टेट है CLU की कोई लोड़ नहीं उस तो बाहर भी इंडस्ट्री किसी ने लानी है ऐसी वो CLU की जोड़ा सिस्टम है वो एक स्कीम लिया के उन्होंने ठीक कर रहे हैं। इंडस्ट्री जे किसी ने लगानी है तो कानून ये है कि जी 6 कर्म का रास्ता सिरे तो चलता आ रहा हो सिरे तो चलता आ नहीं रहा होंगे पिंड च कि ने आगे जाके इंडस्ट्री लगानी है 6 कर्म का रास्ता कितने दे बनावे सो असी यह फैसला किया है कि 4 कर्म का हो क्योंकि 4 कर्म के रास्ते बहुत हैं 24 फुट के 22 फुट के तो जे जिथे उन्हें इंडस्ट्री लगानी उत्थे अपने अगे 50 फुट का छड़ देगा जिमें जिमें इंडस्ट्री लगती जाएगी उस तरह 50 फुट छट करेगा। एक ऐसी अज अनाउंस कर रहे हैं कि एग्जीबिशन सेंटर एक अमृतसर दे विच बनेगा जिदी कि बड़ी जरूरत है आर इंडस्ट्री की बहुत बड़ी डिमांड है। एक चंडीगढ़ के नेड़े असी फिल्म सिटी बनाने जा रहे हैं उदी भी अज मैं थोड़े इत्थे अनाउंसमेंट कर रहा कि असी बड़ी छेती एक फिल्म सिटी चंडीगढ़ के नेड़े लेके आ रहे हैं। एक बहुत बड़ी डिमांड है कि पट्टी मक्खू रेल लिंक है जी उन्हें अगे बढ़ाया जाए सो असी अज ऐलान कर रहे हैं कि असी इस रेलवे बजट तो पहला पक्की पट्टी मक्खू रेलवे लिंक की जी जमीन अक्वायर करनी है वो असी जमीन अक्वायर करके केंद्र सरकार को दे देंगे ता कि यह लिंक जुड़ सके जिदे नाल सारे पूरे देश के नाल लिंक जुड़ना है। सो ये साड़ियाँ अज दी अनाउंसमेंटा इसके बाद साड़ी सबमिट होनी है उत्थे भी थोनू मैं मिलांगा तो असी सारे मिलांगे। हुण मैं FM साहब नूं भी बेनती करूँगा कि ये बारे तफसील थोनू दे देण। थैंक यू वेरी मच CM साहब। हैलो सो अज दा जिहड़ा इत्थे खसूसी तौर ते कैबिनेट मीटिंग रखी गई क्योंकि लुधियाना मैनचेस्टर है पंजाब दा कारोबार ते व्यापार दे अतबार नाल इहदी बड़ी अहमियत है और CM साहब और उन्हां दी सारी टीम चाहुंदी है कि पंजाब दे विच कारोबार दा पहिया तेजी नाल चल सके फैक्ट्रियां दे दिल धड़कण और जिहड़ियां पंजाब दे विच चिमनियां उदास होईयां पईयां उन्हां उदास चिमनियां चों इक वारी फिर धुआं निकले ते उहदे वास्ते जिहड़ियां कंसैशनज अज खास करके कारोबार ते व्यापार दे अतबार नाल और जिहड़ा वैट दा निज़ाम अज तो तकरीबन 4.5 साल पहला खत्म हो चुक्या सी उह सारे झगड़े 48,000 टैक्सपेयर्स नूं राहत दे के और जिहड़ी इक फौज 48,000 बंदे नाल टैक्सपेयर नाल डील करदी है वह फौज नूं किसे पासे होर डिप्लॉय किया जावे ये ट्रेड ते इंडस्ट्री की बड़ी वड्डी डिमांड लमकदी आ रही सी और इहदे नाल लिटीगेशन और लिटीगेशन कल्ली टैक्स डिपार्टमेंट च नहीं कोशिश है कि पंजाब सरकार की जिथे भी लिटीगेशन है उन्हों घट तो घट किया जाए ये भी फैसला अज कैबिनेट ने किया है
कि अज तो बाद टैक्स पेयर जो कोई टैक्स दफ्तर च जिहड़े जांदे सीगे उन्हां नूं तलब किया जांदा सी, कई बार वो अपने उन्हों अपने हरैसमेंट महसूस करते सी। अज तो बाद पंजाब सरकार का जिहड़ा टैक्स डिपार्टमेंट है वह टोटली फेसलैस हो जाएगा, किसी व्यापारी नूं किसी अफसर के सामने पेश नहीं होना पएगा। तीसरा यह भी फैसला किया कि जिहड़े मोबाइल स्क्वाड्स हैगे जिहड़े कि पंजाब दे विच 13 मोबाइल स्क्वाड्स और उन्हां दीआं वी सानूं काफ़ी अरसे तो शिकायतां आ रही हैं कि ये एक हरैसमेंट का जरिया बन गया। अज कैबिनेट ने यह फैसला किया कि ये 13 तो उन्हां दी जिहड़ा तादाद है सिर्फ 4 इहदे च कर दित्ती जाएगी और इट टोटल जिहड़ा टैक्स जिहड़ा सिस्टम है ये सैल्फ पुलिसिंग होएगा, ये सरकार की पुलिसिंग या सरकार की हरैसमेंट और ये कारोबार तो एतबार जिहड़ा व्यापार है ये खुल के अपना कारोबार कर सकन। और मैं हमेशा एक गल कही अज फिर कहना जे व्यापार है तो सरकार है, जे व्यापार नहीं होएगी तो सरकार भी नहीं होएगी। और इंडस्ट्रियल समिट जी इनवैसमेंट समिट जी पंजाब की हुई है पिछले 4.5 साल पंजाब दे विच सबस्टैशियल जी इनवैसमेंट जी वो पंजाब आई हैं। असी आसमंद है कि पंजाब जड़ा ये अपने पैरों पर खड़ा होगा, साढ़े जोड़े बच्चे है इज्जत की रोटी खा सकेंगे, पंजाबी जड़ा है वह खुशहाल जिंदगी बसर करू बसर कर सकूगा। और पंजाब के लोगों ना ये वचनबद्धता है कि ये जेडे सीएम साहब ने अज 11 नुकाती जेडे अज ट्रेड ते इंडस्ट्री और खास करके जेडी PSIEC इन्हां दे प्लॉट होल्डर दे इनहांसमेंट आ जांदी सी, PSIDC दी लेगेसी केसेज है ये सारा व्याज पेनल्टियां करके और असी खत्म कर असी पंजाब सरकार लिटीगेशन तो निकलना चाहती है, किसी अपने शहरी नाल असी किसी वाद विवाद च नहीं पैना चाहते, लोग दिल खोल के अपना कारोबार करन, इस मकसद नाल आज दी ये मीटिंग रखी गई सी। बहुत बहुत धन्यवाद सीएम साहब। देखो BSF दी चौकियां साडे विच बन गईयां मतलब क्या है, कादे वास्ते साडी पंजाब पुलिस जे एकता और अखंडता लई मर सकती है मिट सकती है तो हर तरह के खतरे नूं सहन करन वास्ते तैयार है। जेड़ा लॉ एंड ऑर्डर है ये स्टेट सबजैक्ट है, ऐसी करना है फिर वो आके क्यों करन, क्यों अपने इतने चौंकियां बन क्यों कम करन, इस करके बिल्कुल गलत है। ऐसी इतने कोई गवर्नर थोड़ो कर रहे, डेमोक्रेटिक सिस्टम है एक सड़क नहीं नहीं ये तो ये एक तरफा डिसीजन है, सतो कि किसी ने कंसेंट ली है नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं दी, मैं सिर्फ दो चिट्ठिया दिखा जे कोई कहता तो दिखा दे, एक दिती है कि खेती कानून खत्म किए जा, दूसरा दिती है कि जेड़ा साडा कोरीडोर है वो खोलिया जाए। जे कोई ड्रोन आ रहा है 15 किलोमीटर बहुत होंगे रोकने वास्ते, सुनो एक मिनट इन्हां दी मैं गल दा जवाब दे दा, जे कोई ड्रोन आता है तो 15 किलोमीटर च रोक लेन, 15 किलोमीटर से ज्यादा ड्रोन की रेंज ही नहीं है, जे ज्यादा है भी तो इधर पंजाब पुलिस हैगी है, जे चेज कर दे आगे असीं रोक दे नहीं है, अननेसेसरी गल है। ऐदा है कि इलेक्शन ईयर है, बड़ी छेती इलेक्शन है, हर कोई ये प्रवृत्ति बन गई है कि जी कोई ना कोई प्रोटेस्ट करके कुछ ना कुछ लेने की कोशिश करो, ये कोई फर्स्ट टाइम नहीं है, ये हर इलेक्शन तो पहला होंगे। और मैं जेड़े प्रोटेस्ट करने वाले भी है उन्होंने भी कहना कई तो जमे ही सिर पैर नहीं होंगे डिमांड का, लेकिन तो धरना बैठ देने ठीक है।
ਇਫੈਕਟ ਨਾ ਐਸੀ ਇਹਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਆਊਗੀ 3.5 ਸਾਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਉਹਦੀ ਲੋਡ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਦੀ ਸਭ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਲੱਗਦੇ ਆ ਤੇ ਡੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਜਾਰੀ ਕਰਦੇ ਆ ਪਰ ਜਦੋਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਜਾਂਦਾ ਬੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਬੋਰਡ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਨਾ ਡੀਸੀ ਦੇ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਹੀ ਦੋ ਬੈਂਕਾਂ ਦਾ ਟਾਈਅਪ ਕਰ ਲੇ ਕਿ ਰੀਜਨਲ ਕੋਈ ਪਾਲਿਸੀ ਬਣਾਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਜੀ ਸੀਐਲ ਵੀ ਮੰਨਦਾ ਬੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਨ ਡੈਪਥ ਸਟੱਡੀ ਕਰਕੇ ਅੱਛਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਵਿਊ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਗੂ ਕਰਦਾ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਪੈਰਲਲੀ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹ BSF ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਜੇ ਇਹ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੱਲ ਕਰਦੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ 'ਚ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਫਟਰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਔਰ ਇੱਕ ਐਡੂਕੇਟ ਅਸੀਂ ਟਾਈਮ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਤੱਕ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਅਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅੱਛਾ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੀ ਸੋਨੇ ਬਣਾਉਂਦੇ